ओके ओके हो जाएगा भाई, लेकिन मेरे को है ना पहले साइट चेक करनी पड़ेगी। तो मैं मेरे आदमी को भेज देता हूँ, ठीक है। उसके बाद ही हम हमारा काम शुरू करेंगे, ठीक है। ओके हो जाएगा। सुन चिंटू, मैं लोकेशन भेजता हूँ तेरे को, साइट चेक करने के लिए जाना है, ठीक है। फटाफट से जाके आ। हेलो, इधर साइड तो अच्छी है, लेकिन एक ट्रैक्टर बहुत बुरी तरह से फंसा पड़ा है। तो पहले आपको है ना इधर क्रेन भेजनी पड़ेगी, ठीक है। हेलो, ट्रैक्टर तो निकल चुका है, लेकिन हमें ना पहले तेरे को जेसीबी को भेजना पड़ेगा, क्योंकि इधर थोड़ा सा रास्ता ठीक करना पड़ेगा। उसके बाद इधर ट्रक आ पाएगा, ठीक है। और छोटे वाले ट्रक को तो भेजना ही मत, इधर आएगा ही नहीं। बड़े वाले ट्रक को ही भेजना, ठीक है। हेलो, जेसीबी का काम तो खत्म हो गया है। फटाफट से बड़े वाले ट्रक को भी भेज दो, ठीक है। मैं इधर ही हूँ, फटाफट से भेजना, ठीक है।